अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं फ़ारूक और आप देख रहे हैं फ़ारूक मौलाना ऑफिशियल। आज मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर करता हूं जिसमें आप देखेंगे कि बेबी मोटरसाइकिल जो कि चार्जिंग से चलता है, इसको रिपेयर करने का आपको तरीका बताने लगा हूं। ये देखेंगे, ये चाइना का बना होता है। इसमें जो फॉल्ट है कि इसके ऑडियो वगैरह सही चल रही है लेकिन मोटर वर्क नहीं करती। तो मैंने इसको बड़ी तवज्जो के साथ देखा है और कोशिश की है कि इसमें फॉल्ट तलाश किया जा सके। ये इसकी MP3 मेन्यू है, ये इसका आगे और पीछे करने वाला बटन है। इसको मैंने खोल के चेक किया, ये बिल्कुल सही वर्क कर रहा है। इसके बाद मैंने इसके स्क्रू निकाल के, यहाँ पे इसका एक क्लच होता है, तो मैंने उस क्लच को चेक किया तो वो क्लच इसका वर्क नहीं कर रहा था। ये इसका क्लच बना होता है, ये आप देख सकते हैं कि इसमें जो ये एक किस्म का जिस तरह बेल बटन होता है, ये बेल बटन है। तो ये पहले वर्क नहीं करता, इसको मैंने खोल के चेक किया। इसके अंदर जो कार्बन बना हुआ है जिसकी वजह से ये वर्क नहीं कर रहा था, तो मैंने इसको खोल के इसके अंदर ग्रीस लगा के इसको रवा कर लिया है। अब ये बिल्कुल सही काम करने लगा है। दूसरा इसमें जो फॉल्ट है वो ये है कि ये इसकी बटन वाली जगह जो कि ज़्यादा ज़ोर लगाने की वजह से ख़राब हो चुकी है। तो ये इस पर ज़्यादा टच नहीं कर रही थी, तो इसको थोड़ा सा आप ऐसा करते हैं, इस पर एक स्क्रू लगा लेते हैं। इसका जो मेन मसला था वो यही, आप देख सकते हैं कि इसका मेन मसला यही था। इसका ये बटन फंस चुका था जिसकी वजह से ये वर्क नहीं कर रहा था। तो इसका तरीक़ाकार ये है कि इसके 2 पॉइंट चालू होते हैं और 2 पॉइंट अब अगर आप यहाँ दबाएंगे तो ये पॉइंट कम करने लगेंगे, अगर यहाँ दबाएंगे तो ये। इसकी ये जो जगह बनी हुई है ये ख़राब हो चुकी है। इसका हम जुगाड़ लगाने लगे हैं कि इसमें स्क्रू एक लगाते हैं। जी तो दोस्तों, अब ये तैयार हो चुका है। ये देखें, इसकी फिटिंग मैंने बिल्कुल ओके कर ली है। इस पर यहाँ पे एक स्क्रू लगा हुआ है। इसको तैयार कर लिया है। ये आप देख सकते हैं कि इनके 4 पॉइंट को मैंने आपस में मिक्स कर लिया। इसको जाके अभी चेक करते हैं कि ये वर्क करता है या नहीं। इस तरह तो ये बिल्कुल ओके काम कर रहा है।
जी तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।